हेलो दोस्तों, क्या आप भी चाहते हैं ब्लूटूथ हेडफोन ख़रीदना? तो चलिए आपके लिए मैं एक बेस्ट डील लेके आया हूँ। जैसे कि आप जानते हैं बोट रॉकर 400 की प्राइस फ्लिपकार्ट पे 1499 हमें शो कर रहा है, लेकिन हम इसको इसके आधे दाम से भी कम दाम में ख़रीद सकते हैं। चलिए मैं बताता हूँ आपको कैसे। अगर आप इसको अभी मिंत्रा पे जाके चेक करेंगे तो इसकी प्राइसिंग 699 रुपये शो कर रहा है, जो कि अब तक की इसकी सबसे बेस्ट प्राइसिंग है। तो आपको इसको ख़रीदने के लिए वीडियो के डिस्क्रिप्शन से लिंक पे जाना होगा और लिंक से जा करके आप इसको बाई कर सकते हैं। और अब तक की ये 699 रुपये इसकी सबसे बेस्ट प्राइसिंग है, तो आप वहाँ से जाकर परचेज़ कर सकते हैं। थैंक यू।